हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल कुक विथ मॉम एंड डॉटर। आज हम लोग बनाने वाले हैं काढ़ा, जो बहुत ही असरदायक और गुणकारी है। इसको पीने से सर्दी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है और यह आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। चलो देखते हैं इसको बनाने के लिए हम लोग को कौन से इंग्रेडिएंट्स लगने वाले हैं। इसको बनाने के लिए हम लोग को चाहिए होगा आधा टुकड़ा अदरक, थोड़ी से तुलसी के पत्ते, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़े से लौंग, 2 से 4 लिए हैं मैंने, 4-5 काली मिरी और 2 टुकड़े दालचीनी, थोड़ा सा गुड़ और 2 टीस्पून हल्दी। तो पहले हम लोग ये सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें डाल के क्रश कर लेंगे। हल्दी और गुड़ साइड में रख लेंगे, इसको हम बाद में यूज करेंगे। हम लोगों ने गैस ऑन कर लिया है। अब इसमें हम लोग 1.5 यानी कि 1.5 गिलास पानी ऐड करेंगे। जब तक पानी हल्का गर्म नहीं हो जाता तब तक हम लोग उसको बॉईल करेंगे और बाद में सारे इंग्रेडिएंट्स उसमें ऐड कर देंगे। इसी टाइम पे हम लोग गुड़ और हल्दी भी ऐड कर देंगे। अब हम लोग इसको तब तक बॉईल या उबालेंगे जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी हाफ ना हो जाए। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये हेल्दी और इम्यूनिटी बढ़ाने वाली रेसिपी कैसी लगी।